ART बस में मैंने एक टेस्ट ड्राइव ली है। 300 जो पैसेंजर्स हैं उस बस में बैठते हैं और वो सिर्फ पाकिस्तान नहीं पूरे साउथ एशिया की पहली ART है जो देखने में ट्रेन और बस का इम्तजाज है। वो मेरे लिए नहीं है, वो मेरे इन बहन भाइयों के लिए, बुजुर्गों के लिए। मैं चाहती हूँ कि एयर कंडीशन बसेस में बाइज्जत आपको सवारी मिले और इज्जत से आप जाएं और उसका किराया 20 रुपए से ज्यादा ना हो। और मैं ये भी आपको बताना चाहती हूँ कि बसें सिर्फ लाहौर के लिए नहीं आ रही, फैसलाबाद पिंडी के लिए नहीं आ रही, मुल्तान के लिए आ रही, पंजाब के हर शहर के लिए इलेक्ट्रिक बस आ रही है माशाअल्लाह।